वेलकम टू माय चैनल ममा एंड इवान। मैं हूं निशा। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जो 1 साल से छोटे बच्चे हैं उनको हम कफ एंड कोल्ड से कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। 1 साल से जो छोटे बच्चे हैं उनको पहले साल में कफ एंड कोल्ड होना ये बिल्कुल नॉर्मल है। 7 से 8 बार बच्चों को कफ एंड कोल्ड होना बिल्कुल स्वाभाविक। उस टाइम पे जो बच्चों का जो इम्यूनिटी लेवल कम होता है, इस वजह से उनको सर्दी खांसी जुकाम जल्दी जल्दी होता है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको कुछ रेमेडीज बताऊंगी और कुछ टिप्स बताऊंगी, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। अगर बच्चे को ऑलरेडी कफ एंड कोल्ड हो चुका है या नहीं भी हुआ है तो वो चीजें आप ऑलरेडी फॉलो कर सकते। ओके फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे को ऑलरेडी कफ एंड कोल्ड हो गया है, आप फर्स्ट थिंग जो आप कर सकते हैं, आपको कंटिन्यूअसली बच्चे को एक्सक्लूसिवली फीड कराना है। ब्रेस्ट मिल्क आपको अपने बच्चे को दे। आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है, उसको कफ एंड कोल्ड हो गया है तो आप उसको ब्रेस्ट मिल्क दे सकते हैं। ब्रेस्ट फीड कराना बहुत जरूरी है। अगर 6 महीने से ऊपर भी अगर आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं, अगर आप ब्रेस्ट फीड दे रहे हैं तो आप जरूर ब्रेस्ट फीड अपने बेबी को कराएं, क्योंकि बच्चे का इस टाइम पे बॉडी जो है हाइड्रेटेड रहनी बहुत जरूरी। 6 महीने तक के बच्चों को तो आप ब्रेस्ट फीड दे सकते हैं। और अगर आपका बेबी 6 महीने से ऊपर है, यानी कि 9 मंथ्स अबव हो चुका है, और अगर आपने अपने बच्चे को ऑलरेडी नॉनवेज, अगर आप नॉन वेजिटेरियन है, अगर आपने नॉनवेज इंट्रोड्यूस कर दिया है तो आप सूप दे सकते हैं, चिकन सूप दे सकते हैं अपने बच्चे को, या अगर आप वेजिटेरियन है तो वेजिटेबल सूप बना के भी दे सकते हैं। जितना हो सके इस टाइम पे अपने बच्चे को लिक्विड दीजिए और हाइड्रेटेड रखिए। 6 महीने के छोटे बच्चे को ब्रेस्ट मिलती। सेकेंड थिंग फ्रेंड्स, जो आपको करना है, मार्केट में इस तरीके से नेजो क्लियर ड्रॉप्स आती हैं, होप कि आप देख सकते हैं, मैंने अपने और वीडियोस में भी बताया। इस तरीके से नेजल ड्रॉप्स आती हैं, ये आप 2-2 बूंद करके 2 to 3 टाइम्स आप अपने बेबी के नोज में डाल सकते हैं। क्योंकि क्या होता है, जब कफ एंड कोल्ड होता है उस टाइम पे बेबी को ब्रीथ करने में, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो उस टाइम पे आप ये कर सकते हैं कि बच्चे के नोज में आप ये 2 ड्रॉप्स 2-3 टाइम्स इन अ डे आप डाल सकते हैं। उससे बेबी को काफी रिलीफ मिलेगा। और अगर आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, ब्रेस्ट फीड करने से 10 मिनट पहले आप अपने बेबी के नोज में इसको डालिए, उससे बेबी ब्रेस्ट मिल्क भी इजीली ले पाएगा और बेबी का जो नोज है वो भी क्लीन हो जाएगा। थर्ड थिंग जो आप करेंगे, आप अपने बेबी को स्टीम दे सकते हैं। आप रूम में स्टीमर लगा सकते हैं, जिससे कि उसकी जो भाप से जो जब बच्चा ब्रीथ लेगा, बच्चे की नोज जो है वो ओपन अप हो जाएगी। अदरवाइज आप ये कर सकते हैं, अगर आप स्टीमर नहीं यूज कर रहे हैं, आप ये भी कर सकते हैं कि गैस पे आप किसी बड़े वेसल में आप पानी रख के उसको अच्छे से बॉईल होने दीजिए। बॉईल होने के बाद आप जब उसमें से स्टीम निकलने लगेगा तो आप अपने बच्चे को वहां पे ले जाएं, और जब बच्चा उस स्टीम ब्रीथ लेगा, बच्चे को बहुत आराम मिलेगा और बच्चे का जो जितना भी म्यूकस है, जब गर्माहट अंदर जाएगी वो पिघल जाएगा। आप ये मेथड फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज इससे भी सेफ, अगर आप थोड़े सेफर साइड जाना चाहते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सेफर ऑप्शन नहीं रहेगा, सेफ ऑप्शन अगर आप देखना चाहते हैं, आप बाथरूम में क्या कर सकते हैं, गीजर ऑन कर सकते हैं, या किसी भी तरीके से अच्छे से आपको पानी वहां पे बॉईल करना है बकेट में। अच्छे से जब बॉईल हो जाएगा, उसमें से स्टीम निकलने लगेगी, बाथरूम थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए। जब बाथरूम में पूरा स्टीम हो जाएगा, आप अपने बच्चे को वहां पे ले जाए, 10 मिनट आप अपने बच्चे के साथ वहां पे रुक जाए, और जब बच्चा वो जो भी स्टीम जो है वो लेगा, उससे भी जो बच्चे की जो नोज है वो ओपन अप हो जाएगी और गर्माहट जाएगी, जिससे कि जो जितना भी म्यूकस है वो बच्चे का मेल्ट हो जाएगा। तो थर्ड है कि आप स्टीम दे सकते हैं अपने बच्चे को। फोर्थ फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा कि जब भी बच्चे को सर्दी खांसी हो तो बच्चे का जो हेड का लेवल है उसको बिल्कुल सीधे नहीं रहने देना। थोड़ा सा बच्चे का जो सर है उसको हल्का सा ऊंचा रखना। ऊंचा रखने का मतलब ये नहीं है कि आपको पिलो रखना है, पिलो नहीं लगाना है। पतला सा कोई टॉवल लगा के आप अच्छे बच्चे का जो सर है हल्का सा ऊंचा रख सकते हैं, ताकि बच्चे को जो है सांस लेने में आसानी हो। अदरवाइज आप बच्चे को साइड पोजीशन पे लेटा सकते हैं, जिससे कि बच्चे को नींद सोने में कंफर्टेबल होगा और वो इजीली ब्रीथ ले पाए। तो या तो हेड थोड़ा ऊंचा रख सकते हैं या फिर साइड पोजीशन पे आप बच्चे को लिटा सकते हैं। ये तो हो गई फ्रेंड्स कुछ चीजें जो आप फॉलो कर सकते हैं बच्चे के कफ एंड कोल्ड में। अब मैं आपको होम रेमेडीज यहाँ पे बताऊंगी, जिसको आप अपने बच्चे को, अगर कफ एंड कोल्ड हो गया है और अर्ली स्टेज पे आपको, यानी कि स्टार्टिंग है, अगर आप स्टार्टिंग में ये रेमेडीज फॉलो करेंगे तो बच्चों को जो कफ एंड कोल्ड हुआ है उसको काफी हद तक आप उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, 7-8 दिन से ऊपर अगर हो गया है तो आप किसी भी होम रेमेडीज का वेट मत कीजिए, आप फटाफट से अपने डॉक्टर को दिखाएं और डॉक्टर से कंसल्ट
कंसल्ट करें। फर्स्ट रेमेडी जो यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ, मस्टर्ड ऑयल मसाज। आई थिंक ये जो रेमेडी जो मैं आपको बता रही हूँ ये 90% सबको पता होगी, क्योंकि हर घर में मोस्टली ये रेमेडी फॉलो की जाती है। आपको सिंपल क्या करना है, जो मस्टर्ड ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल को लेके अच्छे से उसको पकाना है, बॉईल करना है। उसमें 4-5 आपको कलियां गार्लिक की डालनी है, लहसुन की थोड़ी सी कलियां आपको उसमें डालनी है, और थोड़ा सा आपको अजवाइन डालना है, और थोड़ा सा मेथी। तीनों को आपको क्या करना है, अच्छे से मस्टर्ड ऑयल के अंदर सरसों के तेल में आपको पकाना है। ध्यान रखिएगा जो सरसों है, अजवाइन है, मेथी है, वो जलना नहीं चाहिए। हल्का सा ब्राउन होने तक आपको पकाना है। उसको पकाने के बाद जब वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए, आप उसको छान के एक ग्लास कंटेनर में आप उसको स्टोर कर लीजिए, और जब भी आपको अपने बच्चे को लगाना हो तो उसको हल्का सा गर्म करके ल्यूकवार्म फॉर्म में आप अपने बच्चे को लगा सकते हैं। आपको बच्चे की जो हाथों की यहाँ पे लगाना है, यहाँ पे लगाना है, और पैरों में तलवों पे लगाना है, पैरों के नीचे छाती पे आपको लगाना है, और बैक पे लगाना है। उससे क्या होगा, जितना भी बच्चे का जो जितना भी बलगम है वो मेल्ट हो जाएगा और बच्चे के मोशन में पास हो जाएगा। ध्यान रखिएगा 2 चीजें जब आप ये रेमेडी फॉलो करें, जब आप ये रेमेडी फॉलो कर रहे हो, बच्चे को डायरेक्टली आपको फैन, कूलर, एसी के नीचे नहीं लाना है। तो बेहतर ये रहेगा कि आप रात को सोने से पहले बच्चे के हाथ, पैर और बैक में, नेक, यहाँ पे छाती पे अच्छे से इसको लगा के आप बच्चे को प्रॉपरली कवर करें। कवर करना बहुत जरूरी है, हवा नहीं लगनी चाहिए बच्चे को। अच्छे से उसको कवर करके आप रात को सोने दीजिए, और फैन, एसी, कूलर को थोड़ी देर के लिए मत चलाएं। फ्रेंड्स, मस्टर्ड ऑयल में काफी ज्यादा एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल और वार्मिंग इफेक्ट्स हैं, ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जिसकी वजह से जो बच्चों का कफ, कोल्ड है उसको दूर रखता है, चेस्ट कंजेशन से भी बच्चे को दूर रखता है। तो ये एक बहुत अच्छी रेमेडी है। और ध्यान रखिएगा गाइस, बच्चा ये जो ऑयल है इसको कंज्यूम ना करे, इसलिए बच्चों के हाथ में आप मिटन जरूर पहनाएं, क्योंकि बच्चों को आदत होती है हाथ मुंह में देने की। तो अपने बच्चे के हाथ को भी अच्छे से कवर करें। ये रेमेडी आप 1 साल से छोटे बच्चे, 1 साल से ऊपर के बच्चों पे भी इजीली आप फॉलो कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, जो सेकंड रेमेडी जो मैं आपको बता रही हूँ वो आप जो दिन के जो छोटे बच्चे होते हैं उनके साथ भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वो मैंने अपनी बेबी पे भी अप्लाई किया था, मेरी फ्रेंड ने मुझे बताया था, काफी इफेक्टिव रेमेडी है ये। आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको घी लेना है, घी को हल्का सा जब गर्म हो जाए उसमें आपको सेंधा नमक मिलाना है, 1-2 चम्मच सेंधा नमक आपको डालना है। सेंधा नमक जो व्रत का नमक है, फास्टिंग के टाइम पे यूज होता है, व्रत के टाइम पे यूज होता है, ये सेंधा नमक बोलते हैं इसको। तो वो उसको आपको डालना है। ध्यान रखिएगा नॉर्मल नमक मत यूज कीजिएगा, सेंधा नमक आपको मिलाना है। हल्का सा जब उसको पका लीजिए घी में, जब वो हल्का सा गरम रहे, मतलब थोड़ा सा ल्यूकवार्म फॉर्म में हो जाए, आप उसको अपने हाथ पे पहले टेस्ट लगा के जरूर देख लीजिएगा, बिल्कुल गरम नहीं लगाना है बच्चे को। जब वो हल्का सा गरम रहे, आप इसको भी सेम ऐसे ही करना है, बच्चे के हाथ पे लगाना है, बच्चों की जो पैरों के तलवे हैं उन पे लगाना है, तलवों पर, चेस्ट पे लगाना है और बैक पे लगाना है। इसको भी सेम इसी तरह करना है। उस लगाने के बाद बच्चे को अच्छे से कवर करना है। कवर करके अच्छे से बच्चे को छोड़ दीजिए। ध्यान रखिएगा ये रेमेडी जो है बेहतर रहेगा कि आप रात के टाइम पे फॉलो करें, जो मैं आपको बता रही हूँ ये 2 रेमेडीज। तो क्योंकि बच्चा उस टाइम पे सोता है, कंफर्टेबल रहता है और बच्चे को हवा भी नहीं लगेगी। इसके साथ भी सेम आपको यही करना है, एसी, कूलर, फैन के नीचे आपको बच्चे को नहीं लाना, कवर करके आपको बच्चे को रखना है। ध्यान रखिएगा हाथ जरूर कवर कीजिएगा, जो भी आप लगा रहे हैं वो बच्चे के मुंह में नहीं जाना चाहिए। तो ये वाली रेमेडी आप जरूर, अगर आपके बच्चे को कफ एंड कोल्ड हुआ है, आप जरूर फॉलो करके देखिए, बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव रेमेडी है ये। ओके फ्रेंड, जो थर्ड जो मैं आपको बता रही हूँ, ये आप रेमेडी कह लो, अगर आपने सुना होगा विक्स का ये एक बेबी रब है मार्केट में, विक्स का बेबी रब, ये आप यूज कर सकते हैं अपने बेबी को। लेकिन ध्यान रखिएगा बेबी 3 महीने से ऊपर होना चाहिए। 3 महीने के जो छोटे बच्चे हैं उनको आपको ये अप्लाई नहीं करना है। इसका भी रिजल्ट गाइस बहुत अमेजिंग रिजल्ट रहा है इसका। आप जरूर इसको एक बार अपने बेबी को, अगर 3 महीने से ऊपर का अगर आपका बेबी है तो आप जरूर अप्लाई करके देखें। इसको भी सेम उसी तरीके से करना है, हाथों पे यहाँ पे लगाना है, पैरों के नीचे जो तलवों पे लगाना है, बैक पे और चेस्ट पे लगाना है। ठीक है,
इसमें कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है। एलोवेरा और कोकोनट ऑयल है और फ्रेग्रेंस के लिए इसमें लेवेंडर, रोजमेरी और यूकलिप्टस इसमें ऐड किया गया है। तो इजीली आप 3 महीने के बच्चे पे आप इसको लगा सकते हो। बस 3 महीने से छोटे बच्चों पे नहीं अप्लाई करना। और ध्यान रखिएगा बच्चे के फेस के आसपास आपको नहीं लगाना कि गले पे लगा दिया, नोज के पास लगाया, नोज पे नहीं लगाना। सिर्फ हाथ पे, यहाँ पे, पैरों पे, बैक पे और चेस्ट पे लगाना है। तो ये आप जरूर लगाएं। बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है इसका भी। अब मेरे बेबी के साथ मैंने इसको लास्ट टाइम अप्लाई किया था। बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट है इसका भी। ओके फ्रेंड्स, जो भी मैंने आपको ये तीनों रेमेडी बताई है, आप कोई भी एक रेमेडी एट अ टाइम आप अपने बेबी के साथ अप्लाई कर सकते हैं। तीनों रेमेडी एक साथ मत फॉलो कीजिएगा। कोई भी एक रेमेडी जो आपके बेबी को सूट हो रही है वो आप अपने बेबी के साथ अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा गाइस, ये जो रेमेडी मैंने आपको बताई है तीनों एक साथ मत फॉलो कीजिएगा। कोई भी एक रेमेडी एट अ टाइम आप फॉलो कीजिएगा। और इनिशियल स्टेज पे जब बच्चे को कफ एंड कोल्ड हुआ है तब फॉलो कीजिएगा। अगर कफ एंड कोल्ड को 7-8 दिन से ऊपर हो गया है तो जरूर आप अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें। किसी भी रेमेडी का आप वेट ना करें। तो फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का वीडियो। जो मैंने टिप्स बताई हैं आप इनको फॉलो करें अपने बेबी के साथ और ये रेमेडीज आप फॉलो करें। अगर जो भी ये तीनों रेमेडी अगर आप कोई यूज कर रहे हैं, कोई भी पेरेंट्स अपने बेबी के साथ, और अगर आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है तो प्लीज मेरे वीडियो के नीचे आके जरूर कमेंट करें ताकि और पेरेंट्स की भी हेल्प हो सके। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अभी तक जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, राइट में रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको क्लिक करके ग्रे कर दीजिए। और छोटा सा बेल आइकन है सब्सक्राइब आइकन के पास, उसको क्लिक करेंगे तो आप फ्यूचर में मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूंगी आपको उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेंगी। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।